स्टार्ट करता हूँ बिना किसी पगचौदी के। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूँ बबुआ और वापस से स्वागत करता हूँ आप लोग का अपने चैनल में। और फिर से ब्लॉग आना स्टार्ट हो रही है और अभी मैं चल रहा हूँ अपने कॉलेज की साइड। जैसा कि देख सकते हो बहुत भीड़ भड़का है यार। बहुत दिन के बाद यार मैं वाराणसी रहने लगा, फिर उसके बाद ब्लॉग बंद कर दिया। अब वापस से प्रॉपर वीडियो वगैरह आएगी। चलते हैं यार, थोड़ा सुबह सुबह का टाइम है ना, तो चलो अपना सड़ा हुआ रिएक्शन देखने चलते हैं। और देखते हैं यार, कांटा का ये रोड है, कांटा बिशनपुरा का, और यहाँ से शुरू करता हूँ मैं। ओहो 85 आवाज़ यार गाड़ी की थोड़ी स्मूथनेस हो गई है। मैंने सर्विस कराई थी, थोड़ा इतने दिन से गाड़ी रखी हुई है तो सही है यार। मेरे हिसाब से आवाज़ सब प्रॉपर आ रही होगी, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही होनी चाहिए। और जहाँ पे पलटने वाले अंकल जी को वीडियो मामले में कहूँ तो यहाँ पे कोई रिएक्शन वगैरह नहीं मिलने वाली हम लोग को। ग्लव्स खरीदना यार, ठंडी की मौसम आ चुकी है, ग्लव्स तो बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं चलेगा नॉर्मल स्पीड पे चलते हुए। अभी मैं जा रहा हूँ अपने कॉलेज, और कॉलेज पे जाऊँगा, देखते हैं अगर कॉलेज के रिटर्निंग में थोड़ा रिएक्शन वगैरह रिकॉर्ड करने का, क्योंकि समझते हैं यार। और वैसे भी मैं ऐसे ही लेट हो चुका हूँ, टाइम हो रहा है 10-12 हो रहा है, 10 बजे का भी कॉलेज है। चलो ओहो ला दे भाई, ला दे यार। इन सबको ओवरटेक करने को इधर तो कुछ भी है। चलो ये देखता होगा सब यार। मेरे जो फ़ोन का बैक ग्लास है वो ज़रा टूट चुका है, थोड़ा चल रहा है यार वैसे ही, क्योंकि फ़ोन गिर गया था और बैक ग्लास उसकी टूटी हुई है। और मैं कवर लगा दूँ तो उस पर मतलब क्या अल्ट्रा वाइड करने पे ना कैमरा पूरा क्लियर नहीं आ पाता है, यही गड़बड़ है, बाकी कोई दिक्कत नहीं। गांव का रिएक्शन है, गांव पूरा देखो यार खाली ही रहता है, गांव में कोई रिएक्शन वगैरह नहीं मिलने वाली है। और इसीलिए मैं फटाक से पहुंच जाता हूँ चंदौली। ये मेरा ऑयल का यार क्या यार इशू आ रहा है मेरी बाइक में, ये देख रहे हो, ये ऑयल वाला बार बार दिखा रहा है। चलो नथिंग, मुझे लगता है मेरा सेंसर ख़राब हो चुका है, ये जो ऑयल फिल्टर और क्या कहते हैं यार उसको, ऑयल जो मेजरमेंट करता है वो ऑयल प्रेशर, वही थोड़ा लग रहा है उसमें इशू आ चुका है। एक बार मैं वीडियो देख लेता हूँ कहीं सही सब है ना। चलता हूँ थोड़ा सा। आज कॉलेज 10:30 बजे ही पहुँचेंगे, कोई दिक्कत नहीं। भाई चल, मैं बल्टे वाले अंकल जी सोच रहे हैं कि निकाले या ना निकाले। भाई इस स्टेप से तुम अगर पास लोगे तो फिर हो गया। क्या यार, आरएस की पावर जो कहूँ ना तो बहुत ज़बरदस्त है, मतलब भगाने में जो इतना पावर मिलती है इसको ना, क्या ही चाहिए। देख सकते हो पिकअप कहूँ तो ज़बरदस्त है। अभी सर्विस मैंने रिसेंटली कराई है, लेकिन यार सही में सर्विस ने जो बंदे ने किया है ना यार, वो ये मेरी क्लच की और एक्सीलेटर की वायर को यार पूरा धुल डाला यार। बंदा बोल रहा था कि भाई उसको बस पेट्रोल से वगैरह से धुल दिया उसने, और वापस से उसने चलने लगा। चलो और यार इतना स्मूथ हो चुका है ना कि गाड़ी बस एक्सीलेटर हल्की सी लो और वापस से बस हवा में निकलने के लिए तैयार हो जाती है। देखो
क्या यार आवाज़ है, मैं कहूँ ना यार आरएस में एग्जॉस्ट की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। हाँ गजब यार, क्या आदमी है। चलो कोई बात नहीं, ऐसे ही निकाल देते हैं। आरएस में एग्जॉस्ट की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है कि तुम्हें हाँ यार एग्जॉस्ट चाहिए ज़रूरी है। आरएस में ऐसी ही यार उसका अगर मफलर वगैरह निकाल दोगे ना तो ज़बरदस्त आवाज़ निकालती है। अरे चले जाते चाचा, हम रोक देते, इसमें कोई इश्यू नहीं है। चलो थोड़ा मेरे को लग रहा है हल्का सा डाउन हो जाएगा। नहीं मेरा हेलमेट थोड़ा ना क्या होता है, फ़ोन की वजह से इतना वज़न हो जाता है कि बार बार डाउन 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 करता रहता है, इसके वजह से। और जैसे ही भगाऊंगा ना तो हवा की वजह से थोड़ा और घूम जाता है। चलो थोड़ा ट्रैफिक हो गया ना यार, मार्केट हो गया, मार्केट में अब थोड़ा बाहर निकलते हैं तब भगाते हैं यहाँ पे। ओहो यार ग्लव्स तो एक ज़रूरी है। मैंने जैकेट भूल गया आज यार, चलो जोश जोश में ना यार बाइक चलाना ही जैकेट भूल गया, क्योंकि थोड़ी यहाँ पे ठंडी तो थोड़ी लगी रही है। चलते हैं यार, शॉर्टकट सोचूं चलूँ, लेकिन चलो यहीं से चलते हैं। अपन लोगों को घूमना भी तो है। हमारे चंदौली में यार बहुत ढीठ आदमी है यार, थोड़ा सा बंदा रिएक्शन भी रिकॉर्ड नहीं कर सकता, ऐसा है। हाँ मेरा अंदर रिएक्शन रिकॉर्ड कर रहा है तो फिर कहेंगे लोग। ओहो चलो चलो यार, यहाँ पे लग रहा है रोड वगैरह कुछ या सर्विस चल रहा है। और यहाँ काले पहले यार इस सब में एक्सपर्ट है क्या है पता है। मैं एक बात बताता हूँ, जो बंदा बनारस में चला ले रहा है बाइक ना, बनारस के ट्रैफिक में, वो बंदा कहीं भी चला सकता है, ऐसा मैं नहीं कहूँगा यार। इतना ज़बरदस्त वो अगर राइडर है ना यार, बनारस में चला लेगा वो तो है तो भाई कह रहा हूँ ना, सबसे वो समझो उसको लाइसेंस पक्की है यार, उसको लाइसेंस मिलना ही मिलना है। हाँ चलो यहाँ से निकले। आप पानी हो गया इधर का, रिपेयरिंग हो गई यार चलो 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 चलो, खाली रोड नहीं है, ट्रैफिक वाली है। अब बस यहाँ से तो बंद करता हूँ, वापस से उधर से स्टार्ट करेंगे। सस्ता जुगाड़ है, सस्ता जुगाड़। ओ भाई साहब, बाइक एकदम लीन हो गई थी यार ऐसे घूम के। अद्भुत यार, जो पावर यार फील होती है इतना। बाइक थोड़ी सी हल्की सी स्लिप हुई और पूरी लीन हो गई यार, ऐस साइड में चल रही थी, मैं सही बता रहा हूँ। अद्भुत। और इसमें से निकालता हूँ पहले। इसमें यार तुम्हें जो साउंड सुनाऊंगा ना, कहीं आरएस की नहीं सुनी होगी। देखो आगे पुलिस भी है, पकड़ लेगी मेरे को 2 मिनट में। चलो। और यहाँ पे इसमें चालान बहुत कट रहे हैं। चालान अभी नवंबर दिसंबर का तो महीना है, तो भाई चालान तो कटेंगे ही। और सुबह सुबह का वक्त है तो यार उतना रिएक्शन तो मिलेगा ही नहीं यहाँ पे। मैं हाँ, पुलिस का रिएक्शन ज़रूर मिलेगा। आओ चलो देखते हैं। हाँ नहीं है यहाँ पे, नहीं है यहाँ पे। लग रहा है सुबह सुबह का टाइम है वैसा भी तो। और इधर से घुमा रहे हैं।
सुबह के टाइम पर नहीं होती यार। घुमाते हैं यार, ये पुल पे भी ब्रेकर लग गए हैं, क्या बताऊं मैं। चलो अभी तो नीचे में भी बहुत प्यारा है, और यहाँ पे भी ब्रेकर लगा दिया गया है। कोई नहीं यार, चलो ऐसा तो चलते रहते हैं। चलो मैं कॉलेज आ गया, कॉलेज के अंदर नहीं ले जाऊंगा बाइक यार, ऐसे थोड़ा सोचेंगे कि बंदा थोड़ा कुछ ज़्यादा ही एडवांस बन रहा है, ऐसा नहीं करेंगे ना हम। चलो अभी से बाद में उसमें लगा लेंगे, रिएक्शन तो नहीं मिलेगा यार, सुबह का बताएं हम तो कि रिएक्शन ना मिली। चला यहाँ पे गाड़ियाँ बस खाली घुमाने उड़ाने में वही है यार बस, बाकी कहाँ उतना रिएक्शन मिला दें। जय चलो यहाँ से बंद करता हूँ मैं, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।